हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल है। तो हम कल की वीडियो को अब पूरा करेंगे। हम प्रिंटर को रिपेयर कर रहे थे, कैनन LBP 2900 को। इसकी गियर की दिक्कत थी, तो हमने इसको ओपन करके इसकी मोटर निकाल ली है। ठीक है, मोटर का हमने गियर भी निकाल लिया, तो आपको मैं दिखा देता हूँ। बड़े ही ईजी तरीके से मेरे को सिर्फ 5 से 7 मिनट लगे उसको गियर को रिमूव करने में। ठीक है, बड़े इजी तरीके से वो गियर जो है रिमूव हो गया। अब उसमें नया गियर लगाएंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, ताकि आपको गियर को रिमूव करने में आसानी हो, कोई परेशानी ना आए। ठीक है, मैंने इसको ये देखिए एक तरफ से घिस के रेगमार से इसको घिस दिया है। ठीक है, घिसने की वजह से ये लूज़ हो गया और बड़े आराम से निकल गया। कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं करनी इसके साथ। ठीक है, कोई मतलब पेचकस से या किसी भी चीज़ से इसको ज़बरदस्ती नहीं निकालना। आप इसको आराम से रेगमार की मदद से घिसोगे और ये घिसने की वजह से लूज़ हो जाएगा और अपने आप रिमूव हो जाएगा। ये आप देखो, ये हाथ से निकल रहा है, ये निकल गया। ठीक है, ये देखिए, ये घिसा था, घिसने की वजह से ये निकल गया। अब हम इसमें ये जो है नया वाला गियर लगाएंगे। ठीक है, इसको लगाने के लिए हम हल्का सा, बस ये प्रिंटर का ही ऑयल है, प्रिंटर की सर्विस में काम आता है। हल्का सा ऑयल लगाएंगे जो इसके साथ ये फिट हो जाएगा, इसके अंदर चला जाएगा, आराम से लग जाएगा। फिर इसको हम प्रिंटर में फ़िट करके प्रिंटर रेडी कर देंगे। ये आपको मार्केट से दोस्तों 50 रुपये के अप्रॉक्स मिल जाएगा। हो सकता है आपको दुकान वाला 100 भी लगाए, लेकिन अगर आप उसको बोलोगे कि आप खुद एक वर्कशॉप चलाते हो या दुकानदार हो, तो वो आपको ये 50 रुपये में दे देगा। ठीक है, तभी हम इसको फटाफट चेंज कर लेते हैं और वीडियो ख़त्म करते हैं। दोस्तों, लगाते टाइम ना ये इजी तरीके से नहीं लगेगा। इसको ना आपको हल्का सा ऊपर से किसी चीज़ से प्रेस करना पड़ेगा, या हैमर से, या किसी भी चीज़ से आपको इसको हल्का हल्का प्रेस करना पड़ेगा। फिर ये आपका इसमें प्रॉपर तरीके से अंदर तक बैठेगा। और एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये जो नीचे इस साइड इसकी मोटर की जो दूसरी पिन निकली हुई है, इसको नीचे से आपको किसी चीज़ से ऐसे सपोर्ट दे के रखना है, ताकि इसका अंदर से कोई भी चीज़ इसकी ब्रेक ना हो और ये सही काम करे। नहीं तो अगर आप इसको सीधा ऐसे रख के ऊपर से प्रेस करोगे या किसी भी चीज़ से दबाने की कोशिश करोगे, तो ये अंदर से ख़राब होने का डर रहेगा। प्लस इसका ये जो बोर्ड लगा है ये भी टूट सकता है। तो इन सब चीज़ों का आपको पूरा ध्यान रखना है, फिर आप इसको आराम से चेंज कर लोगे। गियर हमारा लग गया दोस्तों। ठीक है, बहुत ही इजी तरीके से हमने इसको लगा लिया। मैंने इसके नीचे हैमर की सपोर्ट दे दी थी, ताकि ये पिन जो इसके अंदर से मोटर की आ रही है ये हिले ना, इसमें कोई भी किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना आए। नीचे से इसको सपोर्ट दे के ऊपर से इसमें मैंने हल्का सा ग्रीस लगा सकते हो आप, जो ऑयल लगा सकते हो वो लगा के प्लायर की मदद से इसको 1-2 बार ऊपर से चोट लगा दी और ये अंदर बैठ गया प्रॉपर तरीके से। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना, आप इसको ज़्यादा ज़ोर से मत नीचे की तरफ पुल करना, नहीं तो ये घूमेगा नहीं। इसका घूमना बहुत ज़रूरी, नहीं तो फिर ये यहाँ पे मोटर पे प्रेशर आएगा घूमते टाइम। तो ये बढ़िया तरीके से लग गया। अब हम इसको प्रिंटर में लगा के प्रिंटर ऑन करेंगे। दोस्तों, कई बार बोलने में या कोई बात कहने में थोड़ा सा अटक जाता हूँ, क्योंकि अभी नया नया शुरू किया है चैनल बनाना और मोबाइल भी ख़राब हो चुका है, तो इस वजह से थोड़ा सा दिक्कत आ रही है। तो प्लीज़ इन सब चीज़ों को इग्नोर करना, और जो चीज़ें वीडियो में मैं बताता हूँ उनसे आपका कुछ ना कुछ फ़ायदा हो पाए, मैं यही कोशिश करता हूँ। ठीक है, अब इसको फटाफट से हम प्रिंटर में लगा देते हैं। वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, इसको उसमें फ़िट करके आपको लास्ट में प्रिंटर को ऑन करके प्रिंटर रेडी करके चला के दिखा दूँगा। क्योंकि अगर मैं आपके वीडियो में प्रिंटर को फ़िट करूँगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ठीक है, तो फ़िलहाल हम इसको फटाफट से फ़िट कर लेते हैं, फिर लास्ट में मैं आपको प्रिंटर चला के दिखा दूँगा। मोटर को लगाते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखना, आपको ये उल्टा नहीं लगेगा मोटर। ये यहाँ पे इसका एक तरह का ये लॉक सिस्टम बनाया हुआ है। इसका ये जो जैक लगने का जो पॉइंट है वो नीचे की तरफ ही आएगा। अगर आप इसको उल्टा लगाओगे भी तो ये नहीं लगेगा यहाँ पे। तो इन सब चीज़ों की आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप जैसे जैसे प्रिंटर को बंद करते जाओगे
अपने आप आपको समझ आता जाएगा कि आपने कौन सी केबल कहाँ से निकाली थी और कहाँ पे लगानी है। कई बार हम ये चीज़ सोच लेते हैं, यार हमने खोल तो लिया प्रिंटर को, लेकिन बंद कैसे करेंगे। तो आप जैसे जैसे इसको बंद करोगे एक एक पार्ट, तो आपको स्टेप बाय स्टेप अपने आप नज़र आता जाएगा भी हमने ये केबल यहाँ से निकाली थी और ये केबल यहाँ से निकाली थी। आधा प्रिंटर दोस्तों हमने फिट कर लिया है। पहले आप ये आगे का सेक्शन लगाओगे, फिर बाकी के आपके लगेंगे। सारा हमने फिट कर लिया, अब इसको जल्दी से रेडी कर लेते हैं। जैसे दोस्तों आपने प्रिंटर को खोला, वैसे ही आपको स्टेप बाय स्टेप बंद करना है, ठीक है। जैसे जैसे आप इसको खोलते गए होंगे, वैसे वैसे ही आपको इसको बंद करना है। पहले मैंने ये आगे का सेक्शन निकाला था, इसको सबसे पहले लगाया, फिर ये ऊपर का सेक्शन लगाया, ठीक है। फिर ये पीछे का कवर मैंने इसका लगा दिया, अब मैंने इसका साइड का कवर लगा दिया, फिर मैंने इसका ये कवर लगाया। अब इसका ये एक साइड का रहेगा, इसको लगाएंगे। प्रिंटर हमारा रेडी है। प्रिंटर हमारा दोस्तों ठीक हो गया, इसको ऑन करते हैं, ठीक है। गियर नया डाला तो इस वजह से थोड़ी बहुत साउंड की करेगा, थोड़ा बहुत साउंड करेगा, गियर नया डाला, ठीक है। उसके बाद ये दिक्कत इसकी अपने आप हट जाएगी। प्रिंटर हमारा वर्किंग में आ गया, ठीक है। इसको हम प्रिंट निकाल के देख लेते हैं। पहले जो कट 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 की आवाज़ आती थी, अब वो आवाज़ इसमें नहीं आएगी, ठीक है। प्रिंट आ गया हमारा।